ऋषि दयानंद के सपनों को पूरा करके दिखाएंगे, पूरा करके दिखाएंगे। हम सब मिलकर राष्ट्र को पुनः आर्यवर्त बनाएंगे, आर्यवर्त बनाएंगे। बन जाओ सब श्रेष्ठ तुम, अब रहे ना कोई अनार्य। जय आर्य, जय आर्य, जय आर्य, जय आर्य। नमस्ते मित्रों, जय श्री राम, जय आर्यवर्त। आज जो ये वीडियो है इसमें मैं आपको कुछ 3 व्यायाम बताऊंगा इस प्रकार के श्वासों के, जिसको करने के बाद में आपको जो है ना ये खांसी जुकाम से छुटकारा मिल जाएगा। और यदि आप नियमित रूप से अपने व्यायाम के साथ में इन तीनों क्रियाओं को जोड़ लेते हैं तो आपको खांसी जुकाम नहीं होगा, और यदि है भी तो उसको दूर कर लेंगे। देखिए, वीडियो को ज़्यादा लंबी ना बनाते हुए मैं सीधा मुद्दे पर आ जाता हूँ। तो सबसे पहला गर्दन को ऊपर कीजिए और श्वास को आपको लंबा मतलब कि तेज़ी से लेना छोड़ा है। काफ़ी भाई पहले से जानते होंगे, जिनको नहीं मालूम उनके लिए लाभदायक है ये, और जिनको मालूम है वो भाई करते रहें, दूसरों को बताते रहें। तो पहले तो ये हो गया लंबा गहरा, मतलब कि श्वास को तेज़ी से नाक से आने जाने दें। ठीक है, इसी प्रकार आप इसको सामने भी रखकर कर सकते हैं, नीचे भी कर सकते हैं। ठीक, दूसरी क्रिया है हाथों का ऐसे ऊपर गया मैं श्वास लेते हुए, और जब नीचे आऊँगा तो ये मुट्ठी है ना भींचते हुए आएंगी। इस प्रकार से श्वास लेते हुए ऊपर गया, श्वास छोड़ते हुए नीचे, श्वास को जब छोड़ा तो तेजी से नीचे। एक तो हो गया ये। अब हमें करनी है गले से आवाज़। तीसरी क्रिया इस प्रकार, इस प्रकार से जो हमारा गला है ना, यहाँ से ये जो श्वास टकराएगी यहाँ से आवाज़ आती है। शुरुआत में आपको जब आप इसको करेंगे खांसी भी आ सकती है, लेकिन आप इसको नियमित रूप से करेंगे दोस्तों, आपको खांसी की समस्या नहीं होगी। तो इन तीनों क्रियाओं को जरूर से भी जरूर किया कीजिए, जिससे कि आपको ना सर्दियों में आप खांसी जुकाम से बचे रहेंगे। और जल लेती हल्के गुनगुने पानी से आप जल लेती भी कर सकते हैं, उसमें हल्का सा नमक डाल के भी कर सकते हैं। और आपको मान लीजिए खांसी है तो आप गर्म पानी में नमक डालिए, सेंधा नमक, और उससे गरारे कीजिए, या फिर थोड़ा नमक डालिए गर्म पानी में और उसको घुट भर भर के पी लीजिए। बाबा रामदेव की भी पतंजलि की दवाई आती है, वो भी आप ले सकते हैं। बाकी शहद और अदरक का रस मिलाकर वो भी आप ले सकते हैं। ठीक, तो इससे भी आपको लाभ मिलेगा। शहद और अदरक का कैसे मिलाना है, लगभग आप वयस्क हैं तो आधा चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 टाइम लीजिए, आपकी खांसी में आराम हो जाएगा। ठीक है, बच्चे हैं तो मात्रा उससे कम कर लीजिए, नुकसान किसी को नहीं देता। तो ठीक है दोस्तों, फिर आप सभी को नमस्ते, जय श्री राम। फिर मिलता है कुछ वीडियो के साथ में।